चपली कबाब अभी तैयार हो गए हैं। इसके साथ चटनी बनाइए, हरी चटनी दही वाली जो हरे धनिया का पत्ती बनती है। ये सलाद है और ये मैंने नींबू काट के रखा हुआ है। इसके साथ अपना हमारे KPK में वो एक कीनू की शक्ल का एक खट्टा आता है, उसको खट्टा भी कहते हैं पंजाबी में और पश्तो में उसको नारंज कहते हैं। तो वो नींबू की जगह वो बहुत ही इसके साथ इसका जायका बहुत अच्छा होता है। लेकिन चलो हम लोग नींबू से भी काम चला लेते हैं, ठीक है। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर बनाइए। चिकन कबाब है, ये चपली कबाब हैं। इसमें ये होता है कि ज़रा आजकल जो है ना डाइट के हिसाब से लोगों को बीफ ज़्यादातर बीफ में मज़ेदार होते हैं। डाइट वाले लोग जो हैं, जैसे हम लोग यदि हमें बीफ नहीं अच्छा तो कभी कभार तो खैर वो बना लेते हैं, लेकिन जैसे रोज़ का हमारे यहाँ तो ये बहुत बनते हैं। और इसको तेल और ज़्यादातर तो ये वो चर्बी में बनता है, लेकिन हम लोग तेल और चर्बी को मिक्स कर लेते हैं। और जितना इसमें ये डीप फ्राई होते हैं, लेकिन कढ़ाई में नहीं होते ये, मतलब जैसे बड़े फ्राई पैन में होते हैं या तवे पे होते हैं। तो ठीक है, अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक दिया करें। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं चिकन चपली कबाब बना रही हूँ। इसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है, ये 4 टेबल स्पून ये पीला मकई का आटा है, जवार का पीला आटा है। ये अगर आटा पीला ना हो, कोई भी मकई का आटा ना हो, तो आप इसी हिसाब से ये बेसन भून के आप डाल सकते हैं। ये पीला आटा है और भून के डालना, फिर कच्चा जायका उसमें आएगा। ये 1 टेबल स्पून भर के अनारदाना था, उसको मैंने धो लिया है। ऐसे स्ट्रेनर में धोना ताकि सिर्फ रेत नीचे जा सके। और इसको भिगोना बिल्कुल नहीं, बिल्कुल अभी बस मैंने अभी धो के अभी रखा, अभी मैं इसको इस्तेमाल करूँगी। ये टमाटर हैं, 5-6 हैं। छठा मैंने जो है ना वो काट के रखा हुआ है इस तरह से, फिर बाकी भी मैं इसी तरह से काटूंगी। ये 2 हरी मिर्चें थी, एक को मैंने इस तरह से बारीक काट के रखा हुआ है दिखाने के लिए। और ये अदरक था, अदरक है, ये 1 इंच का बड़ा टुकड़ा था, तो उसको मैंने छील के धो के और काट लिया है। इसमें 1 अंडा जाएगा और ये है ज़ीरा है, ये 1 टेबल स्पून जाएगा लेमन। ये सूखा धनिया है, ये भी 1 टेबल स्पून तकरीबन जाएगा। ये कुटी हुई लाल मिर्चें हैं, ये भी हस्बे जायका है, मैं 1 टेबल स्पून डालूँगी। और ये कसूरी मेथी है, ये 1/2 टीस्पून जाएगी, कसूरी मेथी है। ये नमक हस्बे जायका है। और ये लाल मिर्च पिसी हुई है, ये मैं 1/2 टीस्पून डालूँगी ऐसे कलर देने के लिए। और नमक हस्बे जायका है। और ये सोडा है, बेकिंग सोडा है, जो मीठा सोडा जिसको कहते हैं। ये मैं 1/2 से भी कम टीस्पून डालूँगी, लेकिन अभी नहीं। जब मकई का आटा जो है ना, ये आखिर में शामिल करेंगे, जब ये सब चीज़ें। अब ये मैं इसमें मिनी ग्राइंडर में ये 1 टेबल स्पून सूखा धनिया है, ये अनारदाना है, ये अदरक है, और ये सफ़ेद ज़ीरा है। इसको पीसते नहीं है, बस खाली ये ऐसे क्रश हो जाता है। ग्राइंडर में पीसें तो वो जो है ना वो बिल्कुल पिस जाता है। अभी देखिए, इसको मैंने ये देखिए कुटा हुआ है सारा। ये कुछ थोड़ा सा साबुत सा है, लेकिन ये इसी तरह से क्रश्ड मोटा मोटा अच्छा लगता है। अब ये कीमा है, कीमा में ये
दो हिस्सों में डाल के, और इसके साथ बस इतनी सी प्याज जाएगी। ये तकरीबन आधा किलो प्याज है, हाँ आधा किलो है। इसमें बस सिर्फ ये मैं इसके साथ पीसूँगी बारीक, और इसमें मैं ये हरी मिर्च भी डाल दूँगी जो मैंने काटी है, और मैं दूसरी काट रही हूँ। इसको भी मैं टुकड़े करके इसमें डाल दूँगी, फिर वो सही पिसता नहीं है। बस सिर्फ इतनी सी प्याज मैंने डाली है, आधा किलो में से बस तकरीबन एक प्याज मैंने डाल दी, इसके साथ पीसूँगी। और बाकी इसको जो है ना इसी फूड फैक्ट्री में इसको मैं बारीक काटूँगी, जैसे कटा होता है कद्दूकश होता है ना, वैसे ये हो जाता है। ये सब चीज़ें मैं अभी मैं इकट्ठी करके आपको दिखा रही हूँ। अभी वो मैंने चिकन पीस लिया था, आपके सामने सारे मसाले डाले थे, और अभी मैंने इसमें टमाटर डाल दिए हैं। अभी इसमें मैं ये लाल मिर्च नहीं डाली थी, हस्बे पसंद कुटी हुई लाल मिर्च है, और थोड़ा सा तकरीबन 1 टीस्पून लेवल मैंने इसीलिए लाल मिर्च डाली है। और नमक मैंने उसके साथ जब पीस रही थी कीमा तो थोड़ा सा डाल दिया था, थोड़ा सा मैं चख के डालूँ। ये कसूरी मेथी है। कसूरी मेथी अगर ना हो तो मेथी दाना बस 5-6 मेथी दाना लेके उसको थोड़े से पानी में पका लेना, बस 1 टेबलस्पून पानी तैयार हो जाए तो फिर उसको पानी इसमें डाल दीजिएगा। अभी ये मैंने ये प्याज मैंने वो आपको दिखाए थे, आधा किलो प्याज थे, तो थोड़े से प्याज मैंने इसमें डाल के कीमे के साथ बिल्कुल बारीक पीस लिए थे, और ये कुछ मैंने अभी इसको पीस लिया है। तो ये मैं अभी इसमें डाल के अभी इसको ये अंडा और ये जो मकई का आटा है ये हम लास्ट में डालेंगे, इसलिए कि मकई का आटा भी मैं अगर डाल दूं तो ये जो है ना पानी छोड़ देता है। तो ये अंडा और ये मकई का आटा जो है ना ये मैं लास्ट में डालूँगी। अब इसको इतना करना है, मसलना है कि बिल्कुल ये टमाटर और ये जो प्याज और ये कीमा जो है ना ये बिल्कुल एक ऐसे हो जाए जैसे लगता है कि बस कीमे में कुछ है ही नहीं है। इस तरह से सिर्फ मसाले नज़र आते हैं। फिर उसके बाद से जब मैं इसको फ्राई करूँगी तो फिर मैं आपके बस इस पर हंसते पसंद टिक्कियाँ बना के और फ्राई करें, फ्रीज़र में रखें, जैसे मर्ज़ी हो, ठीक है। जब मैं फ्राई करूँगी तो फिर ये कीमे में मैंने आपके सामने सारे मसाले डाले थे, वो तैयार हो गया है। इसमें कोशिश करें कि ये टमाटर पीसे नहीं, बस ये काट के डालें तो हाथ से वो मसल के सारे ये प्याज और ये। अभी इस स्टेज पे मैं इसमें ये अंडा डाल रही हूँ, और ये बेकिंग सोडा है, ये हाफ से भी कम डालूँगी, समझो 2 चुटकी भर के डालें। और ये मकई का आटा है, ये मैंने मकई का आटा और अंडा डाल दिया है। और सोडा बस मैं इतना डालूँगी, ये ½ टीस्पून से भी बहुत कम है। अभी इसको हाथ से मैं मिक्स करके अभी इसको मैं सब मिक्स करके नमक भी चख लूँगी। इसके बाद से अच्छा ये जो है ना ये मटन का वो है, चर्बी का वो है, क्या नाम है, घी है, चर्बी से मैंने निकाला हुआ है। और ये तेल में डालूँगी। अब ये तेल और वो जो चर्बी का घी है वो गर्म हो रहा है। मैं इसको अब इसको मैं अच्छी तरह से मसल के मैं अभी इसको इस तरह मिक्स कर लूँ, तो फिर मैं कबाब बना के आपको दिखाती हूँ। अभी देखो मैंने ये कबाब बना लिए हैं, 2 मैंने गोल बनाए हैं और 1 मैंने लंबा बनाया है। इसको चप्पल कबाब कहते हैं पेशावर में ना, ये वो लंबे बनाते हैं। अब मतलब कोई गोल बनाता है, लेकिन अक्सरियत जो है ना वो इसको इसीलिए चप्पल कबाब कहा जाता है कि ये लंबे होते हैं। और मैंने 2 गोल बना लिए हैं। अब इस तरह से जब तक नीचे से पक ना जाए जब तक आप इसको बिल्कुल नहीं पलटना। और अगर फर्स्ट किया नए बनाने वालों के लिए, अगर थोड़ा सा आटा नरम हो जाए हल्का सा, तो उसमें जो है ना थोड़ा सा ब्रेड क्रम्ब मिला दिया करें, लेकिन ज़रूरत नहीं पड़ती।
क्योंकि इसमें अंडा भी होता है बाइंडिंग के लिए और कीमा भी। और जब उसके साथ प्याज के साथ जब कीमा पीसते हैं तो कीमा खुद भी बाइंडिंग का काम करता है। टमाटर जो है ना वो चीज़ों को तोड़ता है और जो प्याज है ना वो उसको चीज़ों को बाइंड करता है। ठीक है, ये तैयार हो जाएंगे तो फिर मैं डिश आउट करके आपको बताऊँ। कबाब अभी तैयार हो गए हैं। इसके साथ चटनी बनाइए, हरी चटनी दही वाली जो हरे धनिया का पत्ती बनती है। ये सलाद है और ये मैंने नींबू काट के रखा हुआ है। इसके साथ अपना हमारे केपीके में वो एक कीनू की शक्ल का एक खट्टा आता है, उसको खट्टा भी कहते हैं पंजाबी में और पश्तो में उसको नारंज कहते हैं। तो वो नींबू की जगह वो बहुत ही इसके साथ इसका जायका बहुत अच्छा होता है। लेकिन चलो हम लोग नींबू से भी काम चला लेते हैं। ठीक है, अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर बनाइए। चिकन कबाब है, ये चपली कबाब हैं। इसमें ये होता है कि ज़रा आजकल जो है ना डाइट के हिसाब से लोगों को बीफ ज़्यादातर बीफ में मज़ेदार होते हैं। डाइट वाले लोग जो हैं, जैसे हम लोग हैं, हमें बीफ नहीं अच्छा, तो कभी कभार तो खैर वो बना लेते हैं। लेकिन जैसे रोज़ का हमारे यहाँ तो ये बहुत बनते हैं। और इसको तेल और ज़्यादातर तो ये वो चर्बी में बनता है, लेकिन हम लोग तेल और चर्बी को मिक्स कर लेते हैं। और जितना इसमें ये डीप फ्राई होते हैं, लेकिन कढ़ाई में नहीं होते ये, मतलब जैसे बड़े फ्राई पैन में होते हैं या तवे पे होते हैं। तो ठीक है, अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक दिया करें। अल्लाह हाफिज़।